सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल को और इस बेल पर क्लिक करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है इसके चावड़ा की क्लासेस में। और मैं हूं संतोष कुमार चावड़ा। अब रेलो 2 नहीं, अब रेलो 5 है। हाँ दोस्तों, जो अपना रेलो का एनटीपीसी वाला जो टॉपिक के ऊपर बहस चल रहे थे, उसके अंदर यदि मैथ की बात के ऊपर करें तो अपना के जो टॉपिक चल रहा था समय व दूरी के ऊपर, तो समय और दूरी के ऊपर मैंने फर्स्ट और सेकंड पार्ट पढ़ा चुका हूँ। यदि वो आपने नहीं देखा है तो नीचे लिंक दिया, जिससे आप समय और दूरी के बीच में, टाइम और डिस्टेंस के बीच में फर्स्ट और सेकंड पार्ट देख सकते हैं। तो आज से हम शुरू करते हैं टाइम और डिस्टेंस के बीच में थर्ड पार्ट। यदि आप इस चैनल पे न्यू हो तो सबसे पहले चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नीचे बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। जब भी नया वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो आज हम स्टार्ट करते हैं समय व दूरी। इस पे कुछ फर्स्ट और सेकंड पार्ट में मैंने आपको कुछ टॉपिक के ऊपर बता चुका हूं, तो आपने वो फर्स्ट सेकंड पार्ट को जरूर देखिए, फिर आप थर्ड पार्ट को जरूर देखिए। दोस्तों, पहले प्रश्न की बात करूं दोस्तों, क्या है कि एक कार 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाती हैं तथा 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आती हैं तो औसत चाल ज्ञात करो। देखो दोस्तों, बेसिक प्रश्न है ये, नॉर्मल सी बातें हर प्रश्नों के अंदर अपने को मिलता है, ये लोग के अंदर मिलते ही मिलते हैं दोस्तों से। एक कार 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाती है और 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से क्या होती है, वापस आ रही है। मतलब जैसे हम बात करें कि जैसे जैसलमेर से वो जोधपुर जा रही है, जोधपुर से वापस क्या आ रही है, जैसलमेर आ रही है। ठीक है, आना और जाना। तो यहाँ पे आना और जाने में अपने को क्या निकालना है, औसत चाल निकालना है दोस्तों। तो दोस्तों, जब कोई चीज 2 डिवाइड पे हो रही हो, आ रही हो, जा रही हो, चाल और अपने को जो घंटा जो समय उनके बीच में बात करनी है, तो अपने को औसत चाल निकालनी है दोस्तों। तो औसत चाल निकालने का अपने को क्या ध्यान रखना है, छोटी सी ट्रिक ध्यान रखनी है दोस्तों कि औसत चाल होता क्या है दोस्तों। औसत चाल बराबर होता है, जैसे तो होता है 2ab प्लस a प्लस b। दोस्तों ये चीज ध्यान रखनी है, बीच में ए का बीच डिस्टेंस और दूसरा दूरी का डिस्टेंस। ठीक है, आने और जाने का दोस्तों, क्योंकि दोनों दूरियां क्या है यहाँ पे समान है। जब दोनों इसके अंदर चाल समान है दोस्तों, यदि इसके अंदर बात करें तो इनकी दूरियां जो डिस्टेंस है इनमें यदि समान हो, अपने को क्या करना है, ये ए है और ये हमारा क्या है, बी है। एक बार आ रही है और एक बार जा रही है, तो हमारा क्या होगा, 2 ए की वैल्यू अपनी यहाँ पे कितनी होगी, 30 किलोमीटर, इंटू बी की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, 20 बट्टे के नीचे कितना है दोस्तों, जोड़ देंगे 30 और 20 कितने हो जाएंगे, यहाँ पे 50 हो। ठीक है दोस्तों, जोड़ दो आप, 2 इंटू यहाँ पे 30 हो जाएगा ना, 20, 2 इंटू 30 इंटू 20 बट्टे के नीचे कितना दोस्तों, 50। इस जीरो से ये जीरो कैंसिल, 5 से कट गया, 4 बार 4 का मल्टीप्लाई 3 से, 12 गुणा 2 सेकंड कितना आएगा, 24 किलोमीटर प्रति घंटा। ये तो बातें दोस्तों बेसिक के ऊपर हो जाती है कि जैसे औसत चाल निकालना तो आप इसका यूज कर सकते। तब दोनों डिस्टेंस आपको दी हुई हो और दूरियां आपको दी हुई हो, तब अपने को क्या करना है दोस्तों। हाँ दोस्तों, क्योंकि ऐसे जो प्रश्न होते हैं दोस्तों, जब दोनों क्योंकि ये तो पहले वाले प्रश्नों के अंदर आते थे दोस्तों कि सिंपल जैसे औसत चाल निकालना, ये सूत्र लगा देते थे तो प्रश्न सॉल्व हो जाता था। पर तो यदि अब जो प्रश्न आ रहे दोस्तों, वो कैसे प्रश्न आ रहे हैं वो पता तो मैं आपको। जो पहले वाले प्रश्न आते थे दोस्तों इस प्रकार से आते थे, आजकल जो प्रश्न आते हैं उन प्रश्नों को हम कैसे करते हैं, जो आज अगली बार जो प्रश्न आ रहे हैं रेलो के अंदर वो कैसे आ रहे हैं। उसमें दोस्तों क्या होता है, दोनों अपने को हमें इसके अंदर दूरियां दी हुई होती हैं और अपने को वहां पे क्या निकालना था, अपने को वहां से जो घंटे की दूरियां होती हैं उसको हम कैसे निकालते हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात करो, जिससे आपको समझ जाओगे। जैसे मैं लिखता हूं, एक व्यक्ति 20 किलोमीटर तथा 30 किलोमीटर की दूरी क्रमशः, एक व्यक्ति 20 किलोमीटर तथा 30 किलोमीटर की दूरी क्रमशः 5 किलोमीटर प्रति घंटा तथा
20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करती हैं तो औसत चाल ज्ञात कीजिए दोस्तों। अब देखो ऐसे जो प्रश्न रहते हैं दोस्तों, ऐसे अपने को आजकल एग्जाम में मिलते ही मिलते हैं। अपने को इसमें क्या करना है दोस्तों, एक व्यक्ति 20 किलोमीटर तथा 30 किलोमीटर की दूरी क्रमशः 5 किलोमीटर प्रति घंटा और 20 किलोमीटर। अब देखो दोनों जो डिस्टेंस इसके अंदर वो क्या है दोस्तों, अलग अलग है। तो अपने को पता है दोस्तों औसत चाल बराबर क्या होता है, तो औसत चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। दूरी बटा समय होता है दोस्तों। तो यहाँ पे अपनी जो दूरी है वो 20 किलोमीटर और यहाँ पे कितनी है, 30 किलोमीटर। तो दूरी को क्या कर देंगे, यहाँ पे ऐड कर देंगे दोस्तों। यहाँ पे 20 किलोमीटर, यहाँ पे a प्लस बी वाला, तो यहाँ पे 20 किलोमीटर, यहाँ पे 30 किलोमीटर, दोनों को ऐड कर देंगे। 20 प्लस 30 हो गया। अब अपने को पता है समय क्या होता है दोस्तों, समय अपना होता है जो दूरी है उस दूरी में लगने वाला अपनी चाल, मतलब दूरी बटा चाल होता है। समय बराबर दूरी बटा चाल। तो दोनों के डिस्टेंस क्या है दोस्तों, अलग अलग है। 20 पे 5 किलोमीटर है और 30 किलोमीटर पे 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से। तो समय बराबर क्या होता है दोस्तों, दूरी बटा चाल होता है। तो दूरी अपनी पहले के ऊपर कितनी है, 20 बटे के नीचे चाल कितनी है दोस्तों, 5। 20 पे 5 किलोमीटर प्लस यहाँ पे 30 और 30 पे कितना दोस्तों, 20 किलोमीटर। ठीक है दोस्तों, ये बात समझ में आ रही होगी दोस्तों। अब देखो दोस्तों आगे क्या करना है, 30 और 20 कितने हो गए दोस्तों, 50। अब हम क्या लेंगे, इनका लसब ले लेते दोस्तों। 5 और 20 का लसब लेंगे, कितना आएगा, 20। 5 का पारा 20 में देंगे, कितनी बार देंगे दोस्तों, इसके अंदर कितनी बार जाएगा, 5 का पारा 20 में देखो भाग दो, 4 बार, 4 का मल्टीप्लाई 20 से करो, कितना आएगा 80 प्लस 20 से कम 20, एक बार एक ही गुणा 30 से करेंगे, कितना आएगा 30। यहाँ पे कितना आएगा 50, 80 और 30 जोड़ो 110 बट्टे के नीचे कितना आएगा दोस्तों, 20 आ गया। अब देखो मैंने क्या बताया, जब 3 बट्टे इस बट्टों के अंदर हो तो तीसरी जो संख्या होगी दोस्तों कहां चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी। आपको पता है जब बट्टों के अंदर इस प्रकार से श्रृंखला बनती है, जो इसके नीचे वाला जो भाग होता है वो कहां चला जाता है दोस्तों, ऊपर चला जाता है। ठीक है, तो 5 का मल्टीप्लाई हम 20 से करेंगे, कितना आ जाएगा अपने पास, 5 दूनी 10 और पीछे ये वाले 0 और नीचे कितना आ जाएगा 110। 0 से 0 दोस्तों कट गया, तो इसकी वैल्यू जो आएगी दोस्तों वो कितनी आएगी, यहाँ पे 100/11 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये अपना क्या आ गया दोस्तों, आंसर आ गया। ठीक है, तो कितना आ गया, किलोमीटर प्रति घंटा आ गया। ठीक है, देखो दूरियां, जब दोनों दूरियां अपने को दी हुई है और अपने को जो चाल इसके अंदर निकालनी हो तो अपने को औसत चाल निकालनी, तो अपने को इस प्रकार से करना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन की तरफ। अब दोस्तों इसमें जब भी कोई प्रश्न बनता है, यदि कोई समय दूरी पे अगर बात करें तो इसके अंदर जैसे कोई गुफा को रेलगाड़ी पार कर दी हो और रेलगाड़ी से संबंधित जैसे प्रश्न अपने को, क्योंकि मैंने सेकंड पार्ट जो अपना वीडियो था उसमें मैंने रेल वाले कुछ प्रश्न सॉल्व करवाए थे दोस्तों। ठीक है ना, एक और प्रश्न इसके अंदर। अब देखो दूरियों के अंदर क्या जाता था, अब थोड़ा सा प्रश्न की बात करें दोस्तों, रेलगाड़ी वाले प्रश्न आते हैं वो कैसे आते हैं, देखो जैसे मैं बोलूं कि एक 1600 मीटर लंबी रेलगाड़ी 800 मीटर लंबे पुल को 40 सेकंड में पार कर सकती हैं तो उसकी चाल ज्ञात करो। देखो दोस्तों प्रश्न हमारे क्या सामने कि एक 16 मीटर लंबी रेलगाड़ी 800 मीटर लंबे पुल को 40 सेकंड में पार करती हैं तो उसकी औसत चाल अपने को यहाँ पे क्या करनी है दोस्तों, निकालनी। अब देखो इसको दोस्तों डायग्राम से करें तो और सॉल्व होगा। जैसे अपने पास ये क्या है दोस्तों, रेलगाड़ी है, ये हमारी क्या है दोस्तों, रेलगाड़ी है। अब ये क्या करती है, एक लंबी रेलगाड़ी है, कितनी मीटर है, 1600 मीटर। इसकी जो डिस्टेंस है दोस्तों वो कितनी है, यहाँ पे 1600 मीटर। लंबी रेलगाड़ी 800 मीटर लंबे पुल को, 800 मीटर क्या करती है दोस्तों, एक लंबा पुल है अपने पास, ये क्या है दोस्तों, एक लंबा सा पुल है। ठीक है, लंबे पुल को कितना मीटर है, 800 मीटर है। ये जो लंबा पुल है दोस्तों कितना है, 800 मीटर, जो इस पुल की लंबाई है।
और पुल को कितने सेकंड में करती है दोस्तों? 40 सेकंड में करती है। कितने सेकंड में करती है वहां पे? 40 सेकंड। अब देखो दोस्तों, इसमें जब पुल को देखो, मैंने आपको क्या बताया था दोस्तों, एक बात करते हैं अपने, सबसे पहले बात करें यहाँ पे समय अपने को कितना दिया हुआ। देखो समय हमको दिया हुआ है दोस्तों 40 सेकंड, ठीक है। समय अपने पास कितना दिया दोस्तों? 40 सेकंड। अब अपने को दोस्तों दूरी निकालनी है, क्योंकि पहले वाले प्रश्न के अंदर बात मैंने आपको क्या बताया था, जब भी कोई रेलगाड़ी की आपको लंबाई दी हुई हो, या कोई पुल वगैरह आता था, या कोई सड़क को यदि पार करती थी, या किसी सुरंग को पार करती थी, या किसी लड़के को पार करती थी, तो उस डिस्टेंस के अंदर जो दूरी होती थी वो उसकी दूरी होती थी। परंतु इस प्रश्न में क्या है दोस्तों, रेल की खुद की लंबाई कितनी है दोस्तों? 16 मीटर है, 1600 मीटर है, और आगे कितनी दूरी है दोस्तों? पुल की लंबाई। तो ये दोनों डिस्टेंस क्या करेंगे दोस्तों, दोनों जो दूरियां होगी वो क्या करेंगे दोस्तों? ऐड होगी, क्योंकि ये वाली जो दूरी है और ये वाली जो दूरी है ये क्या करेंगे दोस्तों? इसके अंदर ऐड होगी। क्योंकि जब भी वो रेलगाड़ी किसी सुरंग को या लंबे पुल को यदि वो पार करती है दोस्तों, या इसके अंदर सुरंग भी आ जाए, जैसे यहाँ पे पुल है, यहाँ पे सुरंग आ जाए, तो वही अपने को करना है। इनमें दोनों जो डिस्टेंस है दोस्तों, इनकी जो दोनों की डिस्टेंस है, इनको अपने को क्या करना है यहाँ पे? ऐड करनी है, क्योंकि रेलगाड़ी की लंबाई और ये डिस्टेंस है, ये दोनों को क्या करेगी यहाँ पे? पार करेगी। तो 1600 और 800 को हम क्या कर देंगे यहाँ पे? ऐड कर देंगे, ठीक है दोस्तों, 1600 और 800 को। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे? 1600 800 को हम क्या कर देंगे यहाँ पे? ऐड कर लेते हैं। तो 1600 प्लस 800 कितना हो जाएगा दोस्तों? 2400 मीटर, ठीक है। ये तो बातें होगी, पार कर दी, दूरी दे रखा है। अब अपने को क्या निकालना है दोस्तों? चाल निकालनी है। तो हम जानते हैं चाल बराबर दोस्तों क्या होता है? चाल बराबर होता है दोस्तों हमारी जो डिस्टेंस है, दूरी है, दूरी बटा समय, दूरी बटा समय होता है, ठीक है। हमारी दूरी कितनी आ गई दोस्तों? 2400, समय कितना है? 40 हो गया। इस 0 से 0 कट गया, 4 का पढ़ा देंगे 6 के अंदर कितनी बार चला जाएगा? 6 बार चला गया, तो 60 मीटर प्रति सेकंड। तो ये अपना क्या आ गया दोस्तों? आंसर आ गया। तो 60 मीटर प्रति सेकंड की चाल से उस को क्या करेगी वहां चाल अपनी कितनी हो जाएगी दोस्तों? 60 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगी। क्योंकि अपने को रेलगाड़ी की लंबाई दी हुई थी और पुल दी हुई थी, आप क्या कर दोनों को ऐड करेंगे, यहाँ अपनी डिस्टेंस हो गई, समय अपने को सेकंड में दिया है, तो मीटर प्रति सेकंड में बदलने की अपने को जरूरत है नहीं। तो अब क्या दिया? चाल बराबर दूरी बटा समय, 2400 में 40 का भाग दिया, कितना है? 60 मीटर प्रति सेकंड, ठीक है दोस्तों। अब थोड़ा प्रश्न को और चेंज करते हैं दोस्तों, प्रश्नों को हम चेंज करेंगे, रेलगाड़ी गाड़ी के ऊपर प्रश्न को चेंज करें तब क्या होगा दोस्तों। यदि आप इस चैनल पे दोस्तों न्यू हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों, शेयर करना ना भूलिए दोस्तों जितना हो सके। इसमें जो जितने अच्छे अच्छे प्रश्न है दोस्तों वो सब मैं करवाऊंगा दोस्तों, जितने भी इसके अंदर समय डिस्टेंस के बारे में जितने भी बनते हुए वो सब करवाऊंगा दोस्तों। जैसे प्रश्न को थोड़ा चेंज करके बात करें दोस्तों कि एक 1500 मीटर लंबी रेलगाड़ी 72 किलोमीटर की चाल से 300 मीटर लंबे पुल को पार करने में, एक 300 मीटर पुल को पार करने में कितना समय लेगी, कितना समय लेगी। अच्छा प्रश्न है दोस्तों। इस प्रश्न को थोड़ा हमने चेंज किया है, यहाँ पे चेंज कुछ नहीं, यहाँ पे देखो 1500 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, 72 किलोमीटर की चाल से 300 मीटर लंबे पुल को पार करती है, तो कितना समय लगेगी। अब दोस्तों इसमें सेकंड दे दो, किलोमीटर प्रति घंटा के सेकंडों में दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। आज के जितने प्रश्न होंगे दोस्तों सेकंडों में होंगे। एक 1500 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, 72 किलोमीटर की चाल से 300 मीटर लंबे पुल को यहाँ पे क्या करती है दोस्तों? पार करती है। तो यहाँ पे आपकी बात देखिए तो अपने को चाल के अंदर चाल अपनी दी हुई है, और अपने को यहाँ पे जो रेलगाड़ी की लंबाई है वो भी अपने को यहाँ पे दी हुई है। अपने को यहाँ पे क्या निकालना दोस्तों? समय निकालना है, ठीक है, टाइम निकालना है दोस्तों। तो वही चीज ध्यान रखनी। डायग्राम की बात करते हैं दोस्तों। जैसे अपनी ये रेलगाड़ी है, ये रेलगाड़ी है दोस्तों, ये रेलगाड़ी क्या करती है दोस्तों? एक सुरंग को पार करती है, ठीक है, लंबे पुल को पार करती है, ठीक है। जैसे अपना ये बड़ा सा क्या है दोस्तों? पुल है। इस लंबे पुल को क्या करती है दोस्तों? वो पार करती है। तो रेलगाड़ी की जो लंबाई है दोस्तों वो कितनी है? यहाँ पे 1500 मीटर है। ये अपनी क्या होगी? 1500 मीटर लेंथ है, और जो पुल की लंबे की लंबाई है वो कितनी है दोस्तों? 300 है, ठीक है। और पार करने में कितना समय लगे, जबकि यहाँ पे सेकंडों में दिया। अब देखो यहाँ पे 72 किलोमीटर दिया हुआ है दोस्तों, 72 किलोमीटर दिया। तो सबसे पहले अपने को क्या निकालना है दोस्तों?
जब भी ऐसे प्रश्न आए अपने को पता है कि अपने को दिया हुआ क्या है। तो सबसे पहले बात करें दोस्तों दूरी के बारे में। तो दूरी में हम क्या कर देंगे, ये वाली, और अभी मैंने आपको बताया दोनों संख्या क्या हो गए यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो 1500 प्लस 300 कितने हो गए दोस्तों, 1800 मीटर। ये कितने आ गए, 1800 मीटर आ गए। अब यहाँ पे अपने को क्या दिया है, 7200 किलोमीटर। अब देखो अपने को क्या बनना है, मीटर प्रति सेकंड में बनना है। अब मैंने आपको क्या बताया था दोस्तों, जब भी आपको चाल इस प्रकार से दी हुई है, किलोमीटर में दी हुई है, आपको मीटर प्रति सेकंड में बदलनी है, क्योंकि छोटे मान से बदलना। आपको क्या बताया था दोस्तों, क्योंकि अपने को सेकंडों में लाना, क्योंकि मीटर प्रति सेकंडों में लाना है। अपने को क्या लाना है, यहाँ पे मीटर प्रति सेकंड में लाना है। तो यहाँ पे बात करें दोस्तों, समय को हम करेंगे, समय बराबर क्या हो जाएगा, 72 है, तो 72 इंटू 5/18 कर दिया। ठीक है, 8 छंग 72, 6 8 छंग 8 छंग कटे रखा देंगे। ठीक है, अपने को क्या करना है, जब भी आपको समय दूरी के अंदर निकालना दोस्तों, हम निकालेंगे तो कितना काटते हो, कितना आ जाएगा दोस्तों, 18 के 36, 18 कितना आ जाएगा 72, और 72 गुना 5 से करेंगे कितना आ जाएगा दोस्तों, 20 आ जाएगा, 20 मीटर प्रति सेकंड। तो 20 मीटर प्रति सेकंड आ गया दोस्तों। अब अपने को क्या निकालना है दोस्तों, यहाँ पे कितना समय लेगी। ठीक है दोस्तों, तो समय हम बराबर जानते हैं, समय बराबर क्या होता है, जो डिस्टेंस है अपना डिस्टेंस, और उसमें जो लगा, क्योंकि ये समय नहीं है ये तो दोस्तों मैंने वो अपने यहाँ पे लिख दिया था। ठीक है, ये अपनी जो इसके अंदर जो चाल थी वो लिख दी। ठीक है, ये अपनी क्या है, चाल है दोस्तों। ठीक है, तो चाल अपनी ये निकाल दी, चाल अपनी मीटर प्रति सेकंड में आ गई, इधर आ गया मीटर में आ गया। अब निकाल सकते हैं दोस्तों, अब क्या कर देंगे, 20 दे देंगे मल्टीप्लाई। ठीक है, 0 से 0 काट दिया, 2 के पार्ट से ये कितनी बार चला गया, 9 बार, 9 फिर कितना आ जाएगा सेकंड, तो 90 सेकंड। कितना आ जाएगा, 90 सेकंड, क्योंकि मीटर से मीटर तो कट गया, पीछे क्या बच गया, सेकंड ही बच गया, तो 90 सेकंड। तो उस समय को पार करने में 90 सेकंड लगाएगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखनी है अपने को। अब कुछ डिमांड में होता है, सर ये तो मीटर में और ये मीटर प्रति सेकंड में क्यों नहीं है, तो ध्यान रखना दोस्तों कि 1800 मीटर है, नीचे मीटर प्रति सेकंड है, तो मीटर से मीटर कट गया, पीछे क्या बच गया दोस्तों, सेकंड, तो 90 सेकंड होगा, क्योंकि सेकंड में आंसर निकाला था, आंसर क्या आएगा, सेकंड आएगा। बात समझ में आ रही होगी दोस्तों आपको। ठीक है, तो ये इस प्रश्न के अंदर ये चीज ध्यान रखनी है कि रेलगाड़ी के अंदर। अब दोस्तों ये तो बातें होगी इसके ऊपर, जैसे ये 15 मीटर लंबी रेलगाड़ी, ये लंबी। अब यदि अपने को ये पूछा जाए कि यदि रेलगाड़ी की आपको लंबाई दी जाए, इस सुरंग की लंबाई आपको नहीं दी जाए, तब आपको क्या करना है दोस्तों, तो उस प्रश्न की तरफ चलते हैं, क्योंकि ऐसे प्रश्न अपने को मिलते हैं जितने भी रेलगाड़ी से संबंधित। जैसे आपको रेलगाड़ी की तो लंबाई दे दी, रेलगाड़ी की लंबाई आपको दे रखे दोस्तों, उस पुल की यदि ये लंबाई नहीं होती, तब अपने को क्या करते हैं, क्योंकि अपने को कभी कभार रेलगाड़ी के अंदर लंबाई तो देती, क्योंकि हमने रेलगाड़ी की लंबाई भी निकाल दी थी। पहले वाले जो वीडियो था उसको आप जरूर देखिए, उस सेकंड पार्ट के अंदर मैंने आपको क्या बताया था, रेलगाड़ी की आपने लंबाई किस प्रकार से निकाली। अब यदि रेलगाड़ी की लंबाई आपको दी हुई है, सुरंग की लंबाई हम कैसे निकालते हैं, तो उस प्रश्न की तरफ चलते हैं दोस्तों। उस प्रश्न को हम किस प्रकार से यहाँ पे करते हैं। अब इस प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, अच्छा प्रश्न है, इसके अंदर लास्ट अपना प्रश्न है, एक 1200 मीटर लंबी रेलगाड़ी है। ठीक है, 1200 मीटर लंबी रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से पुल को पार करती है। 1200 मीटर लंबी रेलगाड़ी है और वो 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से किसी पुल को वो क्या करती है, पार करने में 2 मिनट। अब देखो यहाँ पे समय दे दिया, समय लेती है, तो पुल की लंबाई तय कीजिए। तो सबसे पहले अपने को ध्यान रखना है, अपनी जैसे दोस्तों ये रेलगाड़ी है, ठीक है दोस्तों, ये अपनी क्या है, रेलगाड़ी है। अब वो क्या कर रही है, एक सुरंग को अपने को पार कर रही है। जैसे अपना ये क्या है, पुल है, तो ये पुल को क्या करेगी दोस्तों, यहाँ पे पार कर रही है। इसके अंदर आपको रेलगाड़ी की लंबाई खुद दे रखी है, यहाँ पे 1200 मीटर दी। अब ये वाली अपने को यहाँ पे जो पुल है, इसकी लंबाई यहाँ पे अपने को ज्ञात करनी है दोस्तों। तो अपने को यहाँ पे क्या दिया है, रेलगाड़ी के 90 किलोमीटर प्रति किलोमीटर की चाल से चल रही है दोस्तों। ठीक है, तो अपने को यहाँ पे चाल दी हुई दोस्तों, तो अपने को यहाँ पे क्या दी दोस्तों, चाल दी। कितनी चाल दी दोस्तों, 90 किलोमीटर प्रति घंटा। अपने को क्या बदलना है, मीटर प्रति सेकंड में बदलना है। तो 90 किलोमीटर प्रति घंटे को हम क्या करेंगे, मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे, क्योंकि आगे अपने को लंबाई निकालेंगे, तब ध्यान रखना है। 90 क्योंकि मिनट है, मिनट में अपने को किसको किसमें बदलना पड़ेगा, सेकंड में बदलना पड़ेगा। ठीक है, 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, किलोमीटर प्रति घंटा है, मीटर प्रति सेकंड बदलेंगे, हम क्या करेंगे, 5/18 का मल्टीप्लाई करेंगे। 18 का मल्टीप्लाई 5 से करेंगे, 18 5 90, 5 का मल्टीप्लाई 5 से करेंगे, कितना आएगा, 25 मीटर प्रति सेकंड। ठीक है दोस्तों, ये तो बात होगी। अब अपने को यहाँ पे समय दोस्तों क्या दिया हुआ है, समय हमको दिया हुआ है यहाँ पे 2 मिनट दिया हुआ है। इस मिनट को हम यदि सेकंड में बदल दे, कितना आएगा, 120 आएगा। ये हमारा क्या हो गया यहाँ पे दोस्तों, सेकंड हो गया। अब अपने को देखो दोस्तों, चाल दे दी, समय दे दिया, अब क्या निकालना, इसके अंदर दूरी निकालनी दोस्तों। तो हम जानते हैं दूरी बराबर क्या होता है, चाल इंटू समय होता है दोस्तों। तो हमें क्या करेंगे, चाल इंटू समय कर देंगे। ठीक है दोस्तों, ये अपनी दूरी निकल गई दोस्तों। ठीक है,
अब देखो दोस्तों, हमने ये चीज तो निकाल दी, इसके बीच में डिस्टेंस निकाल दिया। अब दूरी निकालते दोस्तों, अपने को अब दूरी निकालनी है दोस्तों। तो दूरी निकालने, अब देखो दोस्तों, छोटी छोटी बातों के अंदर अपने को एक चीज और ध्यान रखनी है दोस्तों, कि जैसे अपने को यहाँ पे दूरी निकालनी है दोस्तों, आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ध्यान रखना है दोस्तों कि जब अपने पास यहाँ पे दूरी निकालनी है तो दूरी में हम क्या करेंगे दोस्तों, दूरी बराबर क्या होता है दोस्तों, चाल इंटू समय होता है। पता है आपको दोस्तों दूरी बराबर क्या होता है, फर्स्ट पार्ट जरूर देखिए दोस्तों, उसमें आपको सब बताया हुआ है। दूरी बराबर क्या होता है, चाल इंटू समय। तो हमारी चाल की बात करें, समय की बात करें, तो चाल हमारा 25 है और हमारा जो समय है वो कितना है दोस्तों, 120 है। अब इनका मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा दोस्तों, 3000। 3000 ठीक है दोस्तों। यहाँ पे क्या आएगा, इसके बीच में दूरी जो आएगी वो कितनी आएगी, 3000 मीटर के अंदर आ जाएगी। अब देखो दोस्तों, 3000 मीटर प्रति सेकंड में आ गई। अपने को यहाँ पे रेलगाड़ी की लंबाई खुद कितनी दी हुई, यहाँ पे मीटर, ये अपनी क्या है, मीटर है दोस्तों, ठीक है। 3000 मीटर दिया। ये हमारे दोस्तों क्या है, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी दी हुई है, 1200 दी हुई है। टोटल यहाँ पे कितनी आ रही, 3000। अब 3000 में यदि हम इस 1200 को यदि लेस करें तो पुल की लंबाई हम आराम से निकाल सकते हैं। कैसे दोस्तों, देखो पुल की यदि आपको लंबाई निकालनी है तो आपका पूरा जो दूरी है वो कितनी, यहाँ पे 3000 मीटर है दोस्तों। इसमें से हम क्या करेंगे, जो 1200 है इसको हम क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। तो 1200 को लेस करेंगे कितना आ जाएगा, 3000 1200 करेंगे कितना आ जाएगा, 1800 मीटर। तो 1800 मीटर ये क्या आएगी दोस्तों, पुल की लंबाई। तो ये दोस्तों जो पुल की लंबाई होगी वो दोस्तों कितनी होगी, यहाँ पे 1800 मीटर होगी। तो किस प्रकार से हम, यदि आपको रेलगाड़ी की लंबाई दी हुई हो और आपको समय दिया हुआ हो दोस्तों, यदि आपको चाल यहाँ पे दोस्तों दी हुई हो, यदि आपको चाल दी हुई हो, समय दिया हुआ हो, निकालनी क्या है दोस्तों, दूरी निकालनी है। तो दोस्तों आपकी जो दूरी आएगी उस दूरी में आपको जो रेलगाड़ी की लंबाई आएगी उसमें से आप लेस कर दो, आपको पुल की लंबाई पता चल जाएगी। यदि इस प्रश्न के अंदर पुल की लंबाई खुद दी हुई होती तो हमें और से बात, रेलगाड़ी की लंबाई तो देगा ही देगा दोस्तों, ठीक है। तो किस प्रकार से प्रश्न को हम करते हैं दोस्तों। तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो इसी प्रकार आपका प्यार मेरे लिए बढ़ता रहे दोस्तों, और इसी प्रकार मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो बनाता रहूं दोस्तों। और एक और बात कहना चाहता हूं दोस्तों, जितना हो सके दोस्तों आगे से इसको आगे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। यदि आपको कुछ किसी भी प्रश्न में यदि कोई प्रॉब्लम होती हो तो कमेंट में जरूर दीजिए दोस्तों, जिससे मैं आपको उसके अंदर जल्दी से निकाल सकूं दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ दोस्तों, तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू।